बर्तन बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट राति कमिब दिन में बढ़ तापमात्रा फेब्रुआरी एप्रिल मे अनुभूति कालीठू पुणी थराइब शीत आउ सेपटे आसुची पुणी एक लघुचाप ए राज्य में होइपारे प्रबल वर्षा। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपण देखुचंती नरसिम्हा क्रिएशंस वेदर विभाग नहीं संपूर्ण डिटेल्स इनफॉरमेशन जानिबा ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पाउछंती आपनकर संग साथी मानको वीडियो को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुचंती पूर्व सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब कर सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तबे रात्रि शीत दिन में खरा एपरि किछि स्थान रे अनुभूत हेबो तापमात्रा पाणीपाग केन्द्र सूचना अनुसार आज राति 2 दिन जाए भारत पाखापाखि 3 डिग्री पर्यंत खसिब तेणु किछि स्थान रे हल्का शीत अनुभूत हेबो। अन्यपटे राज्यर दिन तापमात्रा रेकर्ड करिबो बोली अनुमान कर जाइछे। फेब्रुआरी एप्रिल मे भली सकाळ तापमात्रा रहिछे। राज्यर विभिन्न स्थान रे तापमात्रा रहिथा बेले राजधानी तापमात्रा अधिक रहुछे। तबे सकाळ 8 रे एही समय राजधानी सर्वोच्च तापमात्रा 32 डिग्री रहिबा कथा किंतु एबे अधिक 5.5 डिग्री रहिछे। तेणु मार्च रे पारद 42 रु 43 डिग्री छुइबो बोली पाणीपाग विशेषज्ञ आकलन करिसथि। तेबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र सूचना अनुसार 1963 फेब्रुआरी 23 तारिख रे भुवनेश्वर सर्वाधिक तापमात्रा 42.7 डिग्री रेकर्ड कर जाइतिला। तेबे याहाकु सर्वकालीन रेकर्ड बोली कुआ जाई पारे। एबे राजधानी तापमात्रा आसंता 4 रु 5 दिन पर्यंत 35 डिग्री आखपाख रहिबो। तेबे 2016 फेब्रुआरी 20 तारिख रे भुवनेश्वर सर्वाधिक तापमात्रा 40.9 डिग्री रेकर्ड होइतिला। रविवार राजधानी रे तापमात्रा 36 डिग्री रेकर्ड होइछे। शनिवार यार तापमात्रा 37.4 डिग्री थिला। गत वर्ष फेब्रुआरी रे राजधानी तापमात्रा 28 रु 29 डिग्री मध्य रहितिला। सेहिपरि महाराष्ट्र आदि राज्य रे तापमात्रा 38 डिग्री ऊपर रहिछे। पाणीपाग विशेषज्ञ सरचंद्र साहू कहिसंती शहरीकरण भली प्रसंग राजधानी तापमात्रा वृद्धिर अन्यतम कारण। सूर्य को उत्तरायण गति जोगु दिन में सूर्यकिरण प्रखर रहुछि और तापमात्रा बढ़ुछे। तेबे आगो को आहुरी तापमात्रा बढ़ी पारे।